अपनी समस्या से जुड़े बैच फ्लावर्स के स्विच वर्ड्स को एक चिट पर लिखकर पानी के ग्लास या बॉटल पर चिपका दें और लगभग 1 मिनट के बाद से दिन भर थोड़ी थोड़ी देर बाद एक घूंट भर के इसका पानी पीते रहें। पानी कम होने पर इसमें और पानी डालते रहें। हर घूंट इच्छा पूर्ति की एक खुराक है। बैच फ्लावर स्विच वर्ड्स को शरीर के बाईं तरफ लिख सकते हैं या टेप पर लिखकर चिपका सकते हैं। तकिए के नीचे चिट रखने से रात भर ये स्विच वर्ड्स दवा की तरह ठीक करने का काम करते रहेंगे। दूसरों की हीलिंग करने के लिए उसका नाम लिखकर इसी तरह चिट बनाकर उसे इसका पानी पिलाएं या शरीर की बाईं तरफ लिखें।